एक सुंदर सा गांव था। गांव हरा भरा खेतों से भरा और प्राकृतिक गोद में बसा हुआ था। वहीं एक छोटा सा टिड्डा रहता था। वह बहुत खुशमिजाज था। सुबह होते ही वह हरे पत्तों पर कूदता, गाता और नाचता। कभी धूप में झूमता तो कभी ओस की बूंदों पर नाचते नाचते फिसल जाता। हर दिन हंसी बांटता। टिड्डा चिंता मुक्त जीवन जीता था। उससे बस गाना गाना, कूदना और मस्ती करना आता था। एक दिन मौसम अचानक बदल गया। तेज हवा चली और ठंडी बूंदाबांदी हुई। टिड्डा भीग गया। अगली सुबह जब वह उठने की कोशिश करने लगा तो उसके पंख भारी हो गए। उसने उड़ने की कोशिश की लेकिन गिर गए पड़ा। उसका शरीर काँप रहा था। उसी समय पास से चींटियों की एक लंबी कतार गुजर रहे थे। वे सब मेहनती चिंटियाँ थी। अपने घर के लिए दाना इकट्ठा करने में लगे रहते थे। एक चींटी बोली, अरे ये तो वही टिड्डा है जो रोज गाता नाचता है। दूसरी चींटी बोली, देखो आज तो ये बहुत बीमार लग रहा है और भी नहीं पा रहा। तीसरी चींटी ने कहा, हम इसे ऐसे यहाँ नहीं छोड़ सकते हैं। ये तो अकेला है, चलो इसे अपने घर ले चलते हैं। सबने मिलकर टिड्डे को उठाया। छोटे छोटे पेड़ों से खींचते, धक्का देते, कभी उसके पंख पकड़ते, कभी पेड़। धीरे धीरे वे उसे अपने बिल तक ले आए। चींटियों ने टिड्डे के लिए एक नरम सा बिस्तर पत्तियों से बना दिया। कुछ चींटियां उसके पास बैठी रहने लगी। कुछ दाना लाकर खिलाते, कुछ पानी की बूंदें लाकर उसके मुंह से लगाते। एक चींटी ने कहा, टिड्डे भैया अब तुम चिंता मत करो, तुम आराम करो, हम सब मिलकर तुम्हारा ख्याल रखेंगे। धीरे धीरे टिड्डा ठीक होने लगा। उसकी थकान उतर गई और आवाज़ लौट आई। उसने धीरे से गुनगुनाना शुरू किया। चींटियां मुस्कुराने लगी। वाह, अब तो ये फिर से वही पुराने टिड्डे बन रहे हैं। कुछ दिनों में टिड्डा पूरी तरह स्वस्थ हो गया। उसने फिर से गाना और नाचना शुरू किया। लेकिन इस बार उसके गीतों में एक नया सुर था, कृतज्ञता और दोस्ती का। उसने चींटियों से कहा, तुम सबने मुझे जीवन दिया है। अगर तुम ना होते तो मैं शायद कभी फिर से उड़ ना पाता। अब से मैं भी तुम्हारा दोस्त बनकर रहूंगा। उस दिन से टिड्डा और चींटियां साथ रहने लगे। चींटियां अपने काम में लगी रहती और टिड्डा उनके लिए गाना गाता। उनके बीच एक सुंदर रिश्ता बन गया।